अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज मैं आपके साथ जो जगह शेयर करने लगी हूँ, इसकी स्पेशलिटी ये है कि यहाँ जो है बहुत पुरसकून माहौल है और ये पानी का जो शोर है ये आपको बहुत अट्रैक्ट करता है। दूसरी इस जगह की स्पेशलिटी ये है कि यहाँ के पकोड़े और फ़िश बहुत ज़्यादा फेमस है। इवन हमारे एरिया के जितने भी MNA MPs हैं वो यहाँ पे से गुजरते वक्त यहाँ पे स्टे करते हैं और ज़रूर ट्राई करते हैं। मतलब मेरे मामू के जानने वाले हम दोस्त हैं, तो इसलिए मुझे ये भी पता है। और दूसरा कि यहाँ का एनवायरनमेंट बहुत पुरसकून है और पानी का शोर जो है वो इस जगह की अट्रैक्शन का बाइस है। और